आज का ये कंप्लेंट ये है कि डीवीआर में बीप साउंड आ रहा है, तो हमें इसे सॉल्व करेंगे। देखिए ये बीप साउंड आ रहा है, तो हमें ये हार्ड डिस्क इसमें चेंज करना होगा। सबसे पहले हम डीवीआर को ओपन कर लेंगे। ऑलरेडी ओपन करके रखा है हमने। तो ये जो केबल है इसको कनेक्ट कर देंगे डीवीआर के हार्ड डिस्क को, और इसके चारों स्क्रू फिट कर देंगे। और जो भी इसका केसिंग है उसके भी चारों स्क्रू फिट करके इधर ऑन कर लेंगे स्विच। और ये डीवीआर ऑन हो रहा है। ये 4 कैमरे भी ऑन हो चुके हैं। देखिए फर्स्ट टाइम ये ऐसा पूछेगा फॉर्मेट के लिए, तो इसको ओके दे देके पैटर्न ओपन करके अंदर सेटिंग में देखेंगे हार्ड डिस्क फॉर्मेट हो रहा है। देखिए मैं दिखा रहा हूँ, तो नॉर्मल कंडीशन में आ गया है, तो इसका मतलब प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है।